हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। और आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आई हूँ, चैलेंजिंग वीडियो। मेरे पास जो रिक्वेस्ट आ रही थी, तो मेरे पास रिक्वेस्ट आई है हिकअप चैलेंज की, हिचकी चैलेंज की। तो मैंने कहा चलो इस पे भी वीडियो बना लेते हैं और उनकी रिक्वेस्ट पूरी करते हैं। तो हिचकी, ये जो चीज़ें होती हैं ना, ये सब नेचुरल चीज़ होती हैं, अपने आप ही आती हैं। और इन्हें लाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि ये नेचुरल चीज़ है। हिचकी हो गई, ढकार हो गई और छींक हो गई, तो ये सब अपना आप ही आती है, नेचुरल चीज़ है। पर इन्हें लाने के लिए हमें कुछ ना कुछ जतन करना पड़ता है, तो जो बहुत हार्ड होते हैं। तो हिचकी लाने के लिए मुझे आज ये खाना पड़ेगा। हरी मिर्च चाहिए, ग्रीन चिली, फ्रेश है वैसे। और ये सच में तेज़ भी बहुत है, कल मैंने मंगाई थी, सब्जी में डाली है, तो बहुत तेज़ है ये। अब देखो इन्हें खा के मुझे आता है कि नहीं, क्योंकि मैंने हरी मिर्च मुझे पसंद है, पर मैं सब्जी और रोटी के साथ खाती हूँ। आज तक मैंने सिंगल मिर्च नहीं खाई है। लाइफ में फ़र्स्ट टाइम होगा जो मैं इसे सिंगल खाऊंगी, और एक्सपीरियंस भी नहीं है मुझे कि इसे खाने के बाद क्या होने वाला है। पर चैलेंज है तो चैलेंज तो पूरा कर रही है आपकी डिमांड पे। और बस पहले ही कहना चाहूँगी, मेरी वीडियो पसंद आती है प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, जो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे प्रेरित करता है दूसरी वीडियो बनाने के लिए। तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स में, रिलेटिव में। और मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड हिट द लाइक बटन एंड प्रेस बेल आइकन। तो बेल भी ऑन कर देना। तो चलिए फिर देर ना करते हुए अपना चैलेंज जो है वो स्टार्ट करते हैं। आज मैं थोड़ी लो भी हूँ, कि थोड़ी टेंशन भी है, थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है, बच्चों की तबीयत ठीक नहीं, बच्चे बीमार हो रखे हैं। और मैं भी थोड़ा लो फील कर रही हूँ और कुछ टेंशन भी है। तो चलिए फिर, ये तो सब होता रहता है, लेकिन ये काम है, ये भी हमारा ज़रूरी है। चलो तो फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले मैं देख लूँ तेज कौन सी है। फर्स्ट टाइम खा रही हूँ मैं, ऐसा एक्सपीरियंस नहीं है मेरा। पर कोशिश करूँगी एक मिर्च में ही आ जाए मुझे। खा के देखती हूँ। अब डर लग रहा है बहुत, क्योंकि अभी तक मैंने मिर्च के साथ कुछ नहीं किया, खाली मिर्च मैंने अभी तक खाई नहीं है। तो सच्ची में मुझे बहुत डर लग रहा है, क्या होने वाला है पता नहीं। तो देखते हैं। स्टार्ट हो गया है काम, इसने अपना काम करना शुरू कर दिया है। पर देखते हैं, अगर हिचकी नहीं आई ना तो सारी मेहनत पानी में चल जाएगी। इसने अपना काम करना शुरू कर दिया है। आज मैं पूरी नेपालन लग रही हूँ, तिब्बती लग रही हूँ आज मैं पूरी, पता नहीं कैसा हो रहा है चेहरा मेरा। एक मैंने खा लिया, कोई फर्क नहीं पड़ा है। इसे खा के देखते हो, अगर फर्क पड़ता है तो ठीक है, नहीं तो फिर फेल। इसने काम गले से लेके यहाँ तक करना शुरू कर दिया है। आंखों में पानी आनी शुरू हो गई है, ये बहुत तेज है। दो आई।
अपना चैलेंज पूरा करा। 3 हिचकी आई है मुझे और मिर्ची बहुत लग रही है। वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करिए प्लीज़। मिलते हैं दूसरी वीडियो में, बाय बाय। और कमेंट करके बताइएगा मेरा वीडियो आपको कैसा लगा।